कमजोर बिल्ली रामू जिम में कड़ी ट्रेनिंग कर रही है। उसके शरीर से पसीना टपक रहा है। रामू ताकतवर मसल्स वाले कैटफॉर्म में 3D बॉक्सिंग रिंग में पंच की प्रैक्टिस कर रहा है। रामू रोज मछली और मांस खा रहा है ताकि और ताकतवर बने। पाकिस्तान से आया कैट टॉमी इन मसल्स वाले रूप में बॉक्सिंग रिंग में दहाड़ रहा है और वो भी खूब मछली मांस खाता है। रामू भारतीय झंडे के सामने मसल्स दिखाते हुए गर्व से खड़ा है। रामू का आखिरी पंच लगते ही टॉमी गिर जाता है। चारों ओर जानवर भारतीय झंडे लहरा रहे हैं। टेक्स्ट लिखा हुआ रामू के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।